अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है बिल्कुल खैरियत से होंगे। तो व्यूवर्स, मैं तला और आप देख रहे हैं टीएस इंफॉर्मेटिव चैनल। और जैसे कि आपको पता है कि आज जो कि हफ्ता है और कल जो कि इतवार है, और हम जो कि इतवार के रेट अपडेट करते हैं। और आज जो कि तारीख है 9 फरवरी 2025 को रेट अपडेट करते हैं। चले आइए चलते हैं और रेट अपडेट करते हैं। पहले चलते हैं बजरी की तरफ। बजरी पट्ठा 600 रुपये, बजरी बड़ा 700 रुपये, फिंच 650 से 700 रुपये, डव 200 से 250 रुपये, पल कॉकटेल बड़े 4000 रुपये, पल कॉकटेल पट्टे 2500 रुपये, गिरे बड़े 2500 रुपये, गिरे पट्टे 2000 रुपये, पल बड़े 2500 रुपये, पल बड़े 2000 रुपये, लेडी गोल्डन 4000 से 4500 रुपये, लोटिनो बड़े 1700 रुपये, फिशर 1000 रुपये बड़े, लब्बट बड़े 1500 रुपये। और जाल पर लेडी गोल्डन शाफ्टेल आउल का भी ऑर्डर है। जिस भाई को भी देना हो कल कांटेक्ट कर लिएगा। और वैरायटी के अंदर कोई ऑर्डर है, जो मुझे अपडेट मिला है वो मैंने आप लोगों के साथ शेयर करा है। मैं इस वजह से जाल रेट थोड़ा लेट लेता हूँ ताकि आप लोगों को दोपहर के भी रेट पता चल जाएँ, क्योंकि 12 से 1 बजे के दरमियान मैं वीडियो अपडेट कर देता हूँ। काइंडली आप लोग जल्दी आइए, क्योंकि ऑर्डर पूरा हो जाता है तो रेट कम कर देते हैं। उम्मीद है वीडियो अच्छी लगी होगी आपको। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबा दिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। फ़ी अमानिल्लाह, अल्लाह हाफिज़।